नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे चैनल में स्वागत है। जल्द से जल्द होम मेड रेडीमेड्स को सब्सक्राइब कर लिए। चलिए दोस्तों, हमको कुछ घरेलू नुस्खे बताने वाले हैं खांसी को लेकर। दोस्तों आजकल खांसी बढ़ती जा रही है, तो सबसे पहले आपको 5 तुलसी के पत्ते ले लेने हैं, 5 दाने काली मिर्च ले लेने हैं और थोड़ा सा अदरक ले लेना है। दोस्तों इन दोनों को आपको 200 ग्राम पानी के अंदर चाय की तरह बनाना है, जैसे हम चाय बनाते हैं घर पे सेम उसी की तरह बनाना है दोस्तों। और इसका 2 से 3 बार दिन में सेवन करें दोस्तों। ऐसा आपको ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन करना है। आपकी खांसी जो छू मंतर हो जाएगी दोस्तों, 100% आपकी खांसी सही हो